गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज आपको सुबह सुबह का नज़ारा देखने को देखिए कितना अच्छा नज़ारा है ये नेचुरल का। आप लोग ज़रूर कमेंट में करके बताइए कैसा लोकेशन है सुबह सुबह का। मगर पर देख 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 इधर देखो, ये भगवान सूर्य अभी कुछ ही देर में प्रकाशित होंगे। वाह लोकेशन। ये रेलवे की पटरियां हैं। कुछ ही देर पहले मालगाड़ी पास की थी और ये साइड में रेलवे, जलालगढ़ रेलवे स्टेशन। देखो वहाँ के है लोग के हाय कर दो। वहाँ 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 गाय देकर अली बुआ हाय कर दो, हाय कर दो अली। देखना अभी ट्रेन आएगा, ट्रेन ट्रेन ट्रेन। हम्म हम्म आओ बुला था। चल बैठ जाए यहाँ। चलो आ जाओ इधर। कहाँ जा रहा था तुम रे? कहाँ जा रहा था उधर? हाँ कहाँ जा रहा था? चलो आओ गोदी आओ। देखो सूर्य भगवान।